दोस्तों यहाँ देखिए स्टोन फ्रूट में भी दोस्तों बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो तो इस तरह से ब्लाइंड एरिया बहुत जाता है। तभी कहते हैं कि भाई स्टोन फ्रूट को ऐसे ही आप क्लोज रखें। यहाँ देखिए जहाँ बहुत ज़्यादा वाटर फ्रूट ग्रोथ में गए हुए वहाँ दोस्तों फूल या तो आगे या बीच में खाली जा रहा है। साइज भी तो अभी आ पाएगा।